हेलो दोस्तों, मैं हूँ जेडेक्स सीगो और आज एक न्यू वीडियो के साथ आया हूँ मैं। आज हम लोग करेंगे लोन ऑफ, मतलब 4 राउंड देके फिर कमबैक करेंगे। तो देखते रहो, अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना। अरे पहला राउंड पे मैक्स 7। अरे खाली मैक्स 7। अरे भाई हाँ, जल्दी मारा के मेरे को। एडब्ल्यूएम चलो। तो जैसे ही पहला फर्स्ट में मर जाते ऐसे स्कोप पकड़ तो वो समझ रहा है मेरे, मैं उसको मारूंगा, मगर नहीं, मैं नहीं मारूंगा उसको। मारने दो। हाँ, एक राउंड गया अभी। और देखते रहो पूरा एंड तक भाई। और लाइक, अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना। ऐसा ही वीडियो आएगा 1-2 दिन के बाद एक एक। ये राउंड पे भी हम लोग मिल जाएंगे। देखो, मार मार जल्दी मार। मार मार मार, क्या कर रहा है? चाकू से मार रहा है, देखो। हाँ, कंधा मारा। देखते रहो, ये देखो चाकू से कैसा फोड़ रहा है। इतना बोट है यार ये तो। चलो और 2 राउंड देके फिर देखता तुम्हारा भाई का कैसा गेम प्ले होता है जेडेक्सिगो का। देखो क्या ले रहे भाई। अभी डेजर्ट टिकट लेगा। हाँ, डेजर्ट टिकट लिया। रुको रुको, अभी इसको ऐसे पता चलने देता हूँ कि मैं इधर जो फायर करता हूँ। आजा जल्दी आजा भाई। देखो किधर से रहा, माल आ गया। फिर से आके मरता हूँ। उसके बाद लास्ट राउंड मरूंगा, फिर कम बैक। हाँ बच्चा, अभी देख। इस राउंड तो मैं फटाक से मर जाऊंगा जाके। चलो चलो चलो, बंदा ढूंढने में रहा अभी। तो बोट साला फायर करते हो, पता ही नहीं चलता मैं किधर हूँ उसको। ले ले भाई। क्या कर रहा है सामने वाला बंदा? यार बोट है। ऐसा मार ले भाई, जल्दी जल्दी। हाँ, अभी देखो कमबैक। तो चलिए शुरू करते हैं। म्यूजिक